Hello friends, as you all know, we are discussing our video series for class 10th level. So nowadays we are discussing on genetics topic. As I told you earlier, it is very interesting and important topic for all the board exams. So in this video, in my last video, I have discussed about Mendelian concepts. Okay, so Mendelian concept, I told you all the laws of Mendel's law of inheritance, all the laws, law of dominance, law of segregation, law of independent assortment, I told. If you haven't watched that video, so go in my last video and you can watch. In this video, we are going to discuss about monohybrid cross and dihybrid cross. Although we have studied earlier, okay, what is monohybrid cross and what is dihybrid cross. Okay, so in this video, we are going to discuss totally about mathematical approach. So we are going to discuss, as you all know, we are going to discuss mathematics of monohybrid and dihybrid laws, monohybrid and dihybrid cross. We are going to discuss today mathematics, mathematical concepts, you can say like this, mathematical concepts. Okay, so in this video I am going to tell you about So first see this table. I have taken this table from pedia.com, and in this table, this is very good table for differentiation. So in this monohybrid cross, as you all know, I am going to draw a first cross of monohybrid cross. Suppose we are starting from parents, okay, parents, and for parents, one is male and another is female. Okay, this is the symbol for male and female. Suppose in this we have taken capital A, capital A. In parental cross, I told you pure line homozygous dominant. This is pure line homozygous dominant, and this is pure line homozygous recessive. And here A stands for suppose tall, and small a stands for suppose dog. You can take any alphabet, T you can take, R you can take, any alphabet you can take for any character. These are the traits I told you earlier. So in this parental, if we are going to start from parental cross, that is pure line homozygous recessive and homozygous dominant and homozygous recessive. So what we will get in first generation, we are going to observe this. So in F1 generation, we will get capital A, as the law of segregation suggests, capital A will separate from each other. We are going to draw a, here I am going to draw a Punnett square. This is known as Punnett square. And capital A, this is separate here. And small a, small a. Here you can write this. Small a is from female side. And this is from male side. Okay. So here what happens? Capital A, small a. Iska cross hum isse karayenge. Capital A, small a. Capital A, small a. Capital A, small a. So agar hum log F1 generation ki baat karenge, तो सारे के सारे कैसे बन रहे हैं? टॉल. सभी का फिनोटाइप टॉल है. और अगर हम लोग जीनोटाइप की बात करेंगे तो कैपिटल ए स्मॉल. अब देखिए जरा, हम लोग चलते हैं F2 जनरेशन. F2 जनरेशन पे जाने के लिए आपको मैंने पहले भी बताया था कि F1 की सेल्फिंग करानी होती है. इसका मतलब F1 का F1 से ही क्रॉस करा दे. कैपिटल ए स्मॉल ए का क्रॉस, कैपिटल मींस मेल और फीमेल दोनों यही रहेंगे. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कैपिटल ए स्मॉल ए, capital A small a, and one is coming from, suppose this is coming from male and this is from female. So in this Punnett square, I'm going to draw here capital A, capital A, small a, capital A, capital A, small a, small a, small a. So here you can see capital A, capital A, how many? One. Capital A small a, how many? Two. Small a, how many? So this is homozygous dominant, this is homozygous recessive, and this is heterozygous. So here basically, if we will talk about genotypes, so genotypes, we are getting three types of genotype, one, two, and third genotype. Okay, but if we want to discuss about phenotypes, so this is also tall, as you know, law of dominance, this is tall, this is tall, these both are talls, and this is dwarf. So here phenotypic ratio, you can write here phenotypic ratio, that will be 3:1 for monohybrid.
And what about genotypic ratio? 1:2:1. Genotypes means you have to tell about the genotypes, that is this, this and this. So now come to this table. This monohybrid cross is a genetic cross between homozygous individuals with different allele. हम लोगों ने होमोजाइगस लिया हुआ है, डिफरेंट एलील्स लिए हैं, यहाँ पे कैपिटल ए लिया है, यहाँ पे स्मॉल ए लिया है, फॉर ए सिंगल लोकस, लोकस एक ही है जो कि हमारा हाइट है, ओके, यहाँ पे हम लोग एक ही करेक्टर को कंसीडर कर रहे हैं, उसी की स्टडी कर रहे हैं, यहाँ पे हम दो करेक्टर नहीं ले सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको लास्ट वीडियो में अपने बताया था कि जो हमारा बेसिक फर्स्ट वीडियो था जेनेटिक्स का इंट्रोडक्टरी पार्ट, उसमें मैंने आपको बताया था मोनो का मतलब वन, वी आर गोइंग टू टेक वन करेक्टर ओनली. Okay, and single pair of gene is involved here and predicted phenotypic ratio I told you, this is the phenotypic ratio of, इन्होंने यहाँ पे mention नहीं किया, F2 generation में होगा, और यहाँ पे जो phenotypic ratio है, genotypic भी इन्होंने यहाँ पे write नहीं किया, stable में आप चाहें तो यहाँ पे add कर सकते हैं अपने notebook में, genotypic ratio will be 1:1, important for determining the dominance relationships, अगर हमें dominance को पता करना है तो हम लोग इसको देख सकते हैं. अब friends हम लोग चलते हैं, हमारा बहुत ही बेहद important topic है, that is dihybrid cross. In this cross, we will focus about two characters. As the name suggests, di means two. So here, I have taken this diagram, and in this, because it will save my time. Otherwise, if I will draw the this square that is called checkerboard, it is time taking, and I don't want to take, and I don't want to make long videos so that my videos are just within 15 minutes, 10 minutes, 12 minutes. So in this dihybrid cross, we have taken in parents, that is the capital Y, small r, small r. Suppose capital Y stands for, you can write here, yellow, and small y for green, okay. And suppose we are taking small r for wrinkled and capital R for round. ओके तो अगर हम लोग पेरेंट्स की बात करें तो आप यहाँ पे देख रहे हैं होमोजाइगस है, डाइहाइब्रिड है, लेकिन कैसा है, होमोजाइगस है, डोमिनेंट है. डाइहाइब्रिड के लिए हम लोग ले रहे हैं येलो और राउंड है. यहाँ पे हम लोगों ने होमोजाइगस तो लिया है लेकिन रेसेसिव लिया हुआ है, ग्रीन और रिंकल्ड को लिया हुआ है. पेरेंटल जनरेशन, वन इज कमिंग फ्रॉम मेल एंड वन इज फ्रॉम फीमेल. आपको यहाँ शेप भी दिखा दिया इन्होंने इस डायग्राम में, येलो कलर का दिखाया हुआ है और राउंड दिखाया है फिगर, और ये स्मॉल वाई ग्रीन कलर का दिखा है, थोड़ा सा देखिए रिंकल्ड, रिंकल्ड मीन्स होती है झुर्रियां, थोड़ा सा सिकुड़ा हुआ ये सीड है. तो हम लोग अगर F1 जनरेशन पे जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ से कैपिटल वाई कैपिटल आर, यहाँ से स्मॉल वाई स्मॉल आर, तो हमारा एक कॉम्बिनेशन हमें F1 जनरेशन में मिलेगा, कैपिटल वाई कैपिटल आर स्मॉल, कैपिटल वाई कैपिटल आर स्मॉल आर. तो ये तो इनका फिनोटाइप आप सबको पता है कि ये येलो होंगे, क्योंकि डोमिनेंस वाला लॉ, लॉ ऑफ डोमिनेंस लगाएंगे, और आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि येलो कलर डोमिनेंट है ग्रीन के ऊपर और राउंड जो शेप है वो डोमिनेंट है रिंकल्ड के ऊपर. तो यहाँ पे जितने भी बने वो सारे के सारे हेटरोजाइगस बने. आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं स्टूडेंट्स कि ये हेटरोजाइगस बनेंगे, एज आपको दिख रहा है कि यहाँ पे एलील्स डिफरेंट है, लेकिन इनका जो फिनोटाइप होगा वो येलो और राउंड होगा. चलिए अब हम लोग F2 जनरेशन पे चलते हैं. ये F2 जनरेशन की बात है. तो जब हम लोग इसको सेपरेट करेंगे कैपिटल वाई स्मॉल वाई को, तो आपको यहाँ से दिखेगा कैप, एक तो हमारा ये करेक्टर आएगा. तो देखिए मैं यहाँ पे रेड कलर ले लेती हूँ तो अच्छे से आपको समझ में आएगा. जैसे कि मैंने एक लिया कैपिटल वाई और यहाँ से लिया कैपिटल आर, ओके. दूसरा हम लोग ने लिया कैपिटल वाई स्मॉल आर, दिख रहा है आपको यहाँ पे, एक ये हो गया, एक ये हो गया. तीसरा हम लोगों ने लिया स्मॉल वाई कैपिटल आर, ये वाला, और स्मॉल वाई स्मॉल आर. ये चार तरीके के हम लोग को गैमेट्स मिले हुए हैं. आप इनको यहाँ पे ऐसे कह सकते हैं डीडी डीआर आरडी आरआर. डीडी मींस डोमिनेंट डोमिनेंट, डोमिनेंट रेसेसिव, आरडी मींस रेसेसिव डोमिनेंट एंड रेसेसिव रेसेसिव. यू कैन इजीली सी हियर डोमिनेंट डोमिनेंट रेसेसिव डोमिनेंट डोमिनेंट रेसेसिव रेसेसिव. इनका हम लोग आपको मैंने फ्रेंड्स पहले ही बताया था कि F1 जनरेशन में जब हम F1 का क्रॉस F1 से ही करा दें, सेल्फिंग करा देते, जिसको हम लोगों ने इंटरक्रॉस बोला हुआ था, तो हम लोग क्या बोलेंगे यहाँ पे कि हम सेल्फिंग करा रहे हैं. तो यहाँ पे हमारे पास गेमेट्स चार तरीके के, कैपिटल वाई कैपिटल आर, कैपिटल वाई स्मॉल आर, कैपिटल वाई स्मॉल आर, स्मॉल वाई स्मॉल आर, स्मॉल वाई कैपिटल आर. बस अब हम लोगों को क्या करना है, इसको हम लोग इससे क्रॉस करा देंगे, यहाँ का क्रॉस इससे करा देंगे, यहाँ का क्रॉस इससे करा देंगे ऊपर से,
और इसको हम लोग यहाँ पे करा देंगे, तो आपको दिख रहा होगा कैपिटल वाई कैपिटल वाई कैपिटल आर कैपिटल आर, स्मॉल वाई स्मॉल कैपिटल वाई कैपिटल आर कैपिटल आर, कैपिटल वाई कैपिटल वाई कैपिटल आर स्मॉल आर, स्मॉल कैपिटल वाई स्मॉल वाई कैपिटल आर स्मॉल आर। इस तरीके से आप चाहे तो सारी टेबल्स को अलग अलग कलर से मैं कर दे रही हूँ ताकि आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। यहाँ पे हम लोगों ने इसको इससे करा दिया है तो जो बनेगा, फिर मैंने इसको इससे करा दिया है, इसको ऊपर से ही कराना है, सभी को ऊपर वाले से ही कराना है इन चारों को, और जो भी जीनोटाइप्स आएंगे आप खुद से इसको कॉपी पे नोटबुक पे आप ये चेकर बोर्ड बना के देख सकते हैं। तो आपको मिलेगा यहाँ पे इसी तरीके से आपने थर्ड लाइन को भी कर लिया। जब आपने थर्ड लाइन तक आप पहुंच गए तो आप देखेंगे ये फोर्थ लाइन भी आप इसी तरीके से बना लेंगे। फिर आपको यहाँ पे फिनोटिपिक रेशियो मिलेगा, वो फिनोटिपिक रेशियो क्या बताएगा कि ये वाले नाइन जो हैं वो राउंड और येलो कैसे हैं, मींस डीडी वाले डोमिनेंट डोमिनेंट वाले, और जो थ्री वाले हैं वो राउंड और ग्रीन होंगे, एक डोमिनेंटली ले एग्रेसिव, और जो आरडी वाले हैं उसमें आप लिख सकते हैं ग्रीन और येलो, सॉरी ग्रीन और राउंड, आरडी यहाँ पे एक रेसेसिव लिया ग्रीन और येलो ले लिया नो, यहाँ पे अगर हमने रिंकल्ड लेना पड़ेगा मुझे, ये नहीं होगा, यहाँ पे होगा येलो और रिंकल्ड होना चाहिए, तो यहाँ पे रिंकल्ड और येलो, और लास्ट हो जाएगा ग्रीन और रिंकल्ड, दोनों ही हम लोगों ने रेसेसिव वाले ले लिए ग्रीन और रिंग। आप यहां से देख रहे हैं डीडी मींस राउंड येलो, डीआर राउंड एंड ग्रीन, एक शेप लेंगे और एक कलर लेंगे ये याद रखिएगा, और यहाँ पे रिंकल लिया शेप और एक कलर ले लिया डोमिनेंट, और यहाँ पे दोनों रेसेसिव। तो आप इस तरीके से जब पूरा ये चेकर बोर्ड बना लेंगे तो आप ये ऑब्जर्व करेंगे कि आपके पास नाइन जो होंगे डीडी वाले होंगे, थ्री जो होंगे डीआर वाले होंगे, और थ्री आरडी वाले होंगे, और वन आरआर वाले होंगे। इस तरीके से स्टूडेंट्स आप इसका फिनोटिपिक रेशियो निकाल सकते हैं। और आप चाहें अगर डाई हाइब्रिड का, आपको मैं एक चीज और बता दूं, अगर आपको डाई हाइब्रिड का चाहिए जीनोटिपिक रेशियो निकालना, तो मैं यहाँ पे एक दूसरे कलर का पेन लेती हूँ और आपको बहुत ही अच्छे तरीके से बता देती हूँ, बहुत ही सिंपल तरीका भी है ये। देखिए आपको पता है कि मोनोहाइब्रिड का जो जीनोटिपिक रेशियो, फिनोटिपिक तो आपको समझ में आ गया, फिनोटिपिक रेशियो आपको समझ में आ गया, यहाँ पे 3:1 था मोनोहाइब्रिड में, यहाँ पे हमें मिला 9:3:3:1। आप ऐसे भी देख सकते हैं कि 3:1 का होल स्क्वायर कर दीजिए तो भी आपको यही वैल्यू मिल जाएगी कि 3:3 = 9, 3:1 = 3, 1:1 = 1, 3:1 = 1, 3:1 = 3 एंड 1:1 = 1, दैट इज 9:3:3:1। अब इसी तरह हम लोग यहाँ पे भी अगर कर लें 1:1 का होल स्क्वायर, क्योंकि हम लोग जीनोटिपिक रेशियो मोनो को डाई में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो इसी तरह 1:1 = 1, 2:2 = 4, 1 का पहले स्क्वायर करेंगे ना, 1:2:1 यू कैन राइट हियर 2:4:2, अभी मैं बताती हूँ ये कैसे आता है 1:2:1, ठीक है 1:1 = 1, 1:2 = 2 एंड 1:1 = 1, फिर 2 का करेंगे 2:2 = 4 हो जाएगा, ओके okay? इसी तरह आप मतलब क्या करेंगे, इसका स्क्वायर कर लेंगे 1:1 का दो पार्ट में आप कर सकते हैं। तो हालांकि क्लास 10th लेवल पे जीनोटिपिक रेशियो की बात की नहीं जाती है, इसलिए आप बेटर है कि फिनोटाइप तक ही रहें, अदरवाइज आप इस तरीके से कैलकुलेट करके इसका जीनोटिपिक रेशियो निकाल सकते हैं। तो आज का वीडियो इतना ही है इस पार्ट में, क्योंकि हम लोग ने सिर्फ मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट की बात करी थी, और स्टूडेंट्स मेरा ये सोचना है कि मैं आपको कुछ प्रॉब्लम्स भी सॉल्व कराऊंगी, तो कुछ हम लोग प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशन भी रखेंगे। तो आई होप फ्रेंड्स आपने एंजॉय किया होगा, थैंक यू फ्रेंड्स, आई होप वी विल मीट सून, बाय बाय, टेक केयर।